मैं स्नेहा गुप्ता मुंबई से। मेरा 7 साल का बेटा है। उसे बहुत ही ज़्यादा सर्दी खांसी हो गया था। सीने में उसके कफ जम गया था। बहुत ही सांस लेने में उसे तकलीफ़ हो रही थी। और मैंने डॉक्टर विश्वरूप का वीडियो यूट्यूब पर देखा था, तो मैंने उन्हें नाइस टीम को कॉल किया। तो वहाँ से मुझे हेमा सिंह का फ़ोन आया। तो उन्होंने मुझे गाइड किया, डाइट फॉल डाइट बताया। उसे मैंने फॉलो किया तो मेरे बेटे को काफ़ी राहत हुआ और काफ़ी वो बेटर हो गया है और एकदम ठीक हो गया है। और मैं यही कहना चाहूँगी कि डॉक्टर विश्वरूप बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। और थैंक यू नाइस टीम।